ये सब कैसे लोग बैक टू अनकम्प्लीटली कार ड्राइविंग सिमुलेटर। आज हम फिर से करने जा रहे हैं न्यू सीरीज। अभी हम करेंगे रेस। चलो भाई रेस अभी हमारी हो रही है लोडिंग। चलो अभी हम दोबारा से रेस करने जा रहे हैं। रेस हो जाए यार, अभी प्रोसेसिंग जी हो रही है। चलो अभी 2 मिनट वेट करते हैं। हो जाए यार, जल्दी कर ले भाई, जल्दी हो भाई, हो जाए यार। अबे मेरे को गुस्सा चढ़ रहा है भाई। देखते हैं अभी हम भाई फर्स्ट नंबर पर आ सकते हैं या नहीं। फर्स्ट नंबर गाड़ी तो भाई बहुत सारी है यार। अभी वेटिंग लिखा रहा है। अबे जल्दी हो, अभी होगी ये 1 2 3 4 5 6 सा हो चुकी है। चलो भाई चलो यार, ये स्टार्ट। चलो अभी हमने स्टार्ट कर दिया। चलो अभी हम हैं कितने नंबर पर? 6 नंबर पर नहीं, 7th नंबर पर। अब हम पहुंच चुके 4th नंबर पर। ये तो भाई पार्कोर है भाई, पार्कोर रेस। चलो भाई कोई नहीं, पार्कोर रेस ही सही। चलो यार, अबे गिर गया यार, क्या बोलूं भाई, गिर चुका हूँ। चलो कोई भाई कोई नहीं। चलो भाई चलो चलो। अरे यार अभी मैं कितने नंबर पर हूँ यार? ये तो रेस ही नहीं, ये तो है ही कुछ और। चलो कोई नहीं भाई, हम नेक्स्ट पार्ट में मतलब ट्रैक रेस कर लेंगे, सीधी रेस कर लेंगे, कोई चक्कर नहीं भाई। अभी हम ये तो भाई अभी हमारी न्यू सीरीज है, तो पार्ट 1 ही है। न्यू लगा लो, पहली वीडियो अभी हमारी इस गेम की है। चलो कोई नहीं, चलो अभी हम फिर से स्पॉन। ये तो भाई धक्का बहुत मारते हैं यार, क्या बोलूँ धक्का। अरे धक्का मत मारो यार प्लीज़। अबे यार चलो चलो। ये भाई अले यार क्या बोलूं। अभी एक तो रैंप भी वैसा ही है, क्या बोलूं, ये तो हार्ड ही बहुत है यार। चलो गाड़ी देखो ऊपर से मूव हो रही है। लो यार क्या बोलूं, गिरी हुई गाड़ी। गाड़ी तो वैसे यार हमारी बहुत अच्छी गाड़ी है। चलो यार, ले यार गिरता बहुत हूँ यार, एक क्या बोले यार भाई साहब। अरे चल चल चल, भाग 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 दिया। अबे गिरी जा रहा हूँ, हमसे नहीं भाई पार्कोर वार्कोर होगा यार। ये तो हमारी किस्मत ही फट्टू है। अब कितनी मस्त गाड़ी देखी अपने, क्या मस्त गाड़ी है यार। अब फिर से गिर चुके हैं। अबे क्या बोलूँ। चलो यार चलो। अरे भाई यार एक यार मेरा दिमाग। चलो भाई, आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट पार्ट भी कमेंट कर देना।